अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब। फ्रेंड आज ये हमारे पास इन्फिनिक्स का मोबाइल है नोट 7 लाइट। तो फ्रेंड्स इसको चार्जिंग का इशू है, तो चार्जिंग का इशू हल करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसकी सिम जैकेट निकाल लेंगे। तो फ्रेंड अब इसकी बैग उतार लेंगे। बैग उतारने का सबसे इजी हल, तो पुश करें नेल से ही इसको उतारते रहें। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है, ज़रा ध्यान से उतार लें इसको। ये फिंगरप्रिंट है इधर, ये स्टिप नीचे है, ध्यान से उतारना है इधर से। तो फ्रेंड ये देख सकते हैं बैग उतर गई है। अब इधर से फिंगरप्रिंट का लॉक है, स्टिप एकदम नहीं उतारना, आपने ध्यान से उतारना है। इधर से फिंगरप्रिंट की स्टिप लगी होगी, वो डैमेज होना है। बाज़ का तो इंसान उतारता है इसको, वो डैमेज होने का ख़तरा होता है। ये स्टिप लगी हुई है, ये देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये स्टिप उतारने के लिए अब आपको उसका ये पेज खोलना पड़ेगा। तो फ्रेंड अभी इसका पेज खुल गया, इसको उठा के साइड पे रख देंगे। ये लॉक लगा हुआ है नीचे। तो फ्रेंड ये इसका स्टिप है फिंगरप्रिंट की, ये हमने उतार दी। तो फ्रेंड अब हमने इसकी चार्जिंग जैक चेंज करना है, चार्जिंग बेस। तो पूरा सेट खोलने की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसका जस्ट ये हिस्सा खोल के स्टिप निकाल के उस पर जैक लगा देंगे। तो फ्रेंड्स ये पेज खोल लेंगे इसके। तो फ्रेंड्स अब पेज इसके ओपन हो गए हैं सारे। तो अब इसको कैप उतार लेंगे रिंगर की। तो ये कैप उतार ली अब रिंगर की। तो फ्रेंड अब सबसे पहले ये जैक उतार लेंगे, स्टिप इसकी सिग्नल के लिए वायर लगी होती है, ये उतार लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये स्टिप इसको ऐसे ही सीधे उठा लेंगे ऊपर। तो फ्रेंड ये स्टिप बाहर आ गई है। तो फ्रेंड इसके ऊपर ये रबड़ लगी होती है, ठीक है, ये इसके लिए फालतू प्रोटेक्शन होती है इसकी, वाटर डैमेज या डस्ट के लिए। ये उतार के साइड पे रख देंगे। अब इसको चेंज कर लेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले हीट गन का इस्तेमाल करेंगे, हीट गन ऑन कर लेंगे। तो फ्रेंड अब ये अच्छी तरह से पॉइंट क्लियर कर लेंगे, वॉश कर लेंगे इसको। तो अब इसको एमबीसी की मदद से साफ़ कर लेंगे पॉइंट्स। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं पॉइंट क्लियर हो गए हैं इसके।
अब इसके लिए हमें एक न्यू चार्जिंग जैक की ज़रूरत होगी। सबसे पहले ये चार्जिंग जैक ले लेंगे, इसको बैक साइड से सोल्ड कर लेंगे। इसके पॉइंट ये इसके पॉइंट आपने पांचों सोल्ड कर लेने हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं ये पॉइंट सोल्ड हो गए हैं अच्छे से, ये आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब उसको हम अपनी जगह पे रखेंगे ऐसे, ये अपनी जगह पे आ गया। अब हीट गन इस्तेमाल करेंगे इसके लिए और साइड से हीट करेंगे इसको। हमेशा आपने कभी भी चार्जिंग जैक के ऊपर हीट नहीं करनी, क्योंकि इसके अंदर प्लास्टिक लगी होती है और पिघल जाती है, तो फिर जैक सही नहीं लगता और जो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो साइड से हीट करेंगे, ज़्यादा हीट की ज़रूरत नहीं है, टेम्परेचर नॉर्मल करके इसको हीट करें, खुद अपनी जगह पे बैठ जाएगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं अपनी जगह पे लग गया होगा और ये पॉइंट भी अपनी जगह पे लग गए हुए हैं। अब इसको हम अच्छे से सोल्ड कर देंगे। तो फ्रेंड ये पॉइंट हम सोल्ड कर लेंगे बैक साइड वाले। फ्रेंड ये पांचों पॉइंट सोल्ड हो चुके हैं। तो अब ये साइड है इसकी सोल्ड कर लें हल्का। तो फ्रेंड ये अब चार्जिंग जैक कंप्लीट हो चुका है। इसकी प्रोटेक्शन लगा देंगे इसके ऊपर, ऐसे दोबारा इसको लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसको अपनी जगह पे बिठा देंगे। इसको इजी वर्क है, बिल्कुल मुश्किल काम नहीं है फ्रेंड्स। इसमें स्टिप लग गई है, अब इस पर सिग्नल की वायर लग गई है। तो फ्रेंड अब ये रिंगर और रिंगर का कवर है, ये लगा देंगे। तो फ्रेंड अब इसकी चार्जिंग चेक कर लेते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड ये देख सकते हैं बैटरी का साइन आ गया हुआ है, बैटरी बिल्कुल डेड है इसकी, ये बैटरी चार्जिंग होने लगी है। तो फ्रेंड जब ये चार्जिंग होने लग गया है, थैंक्स फॉर वाचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।